मिस्टर पांडे जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है पांडे जी। कृपया जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए वरना आपका फोन कट जाएगा। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपको, आप उनसे बात कर लीजिए वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर पांडे जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद कर रहा है, कृपया जल्द से जल्द बात कर लीजिए। मिस्टर पांडे जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।